बात करते हैं छींक आने के कारणों के बारे में। छींक आने के क्या कारण होते हैं? कई बार आपको बाहर की ओर जाने पर धूल मिट्टी का सामना करना पड़ता है, उस कारण से आपको छींकें आती हैं। कई बार आप कुछ इतना ज़्यादा अपने चेहरे पर कुछ खुशबू वाला लगा लेते हैं, उससे भी आपको छींकें आने लगती हैं। या फिर आपका इम्यून सिस्टम जब वीक हो जाता है तब भी आपको छींकें आने लगती हैं, क्योंकि यह आपकी रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाता है और यह आपको बताता है कि आपके शरीर में कोई विजातीय द्रव प्रवेश कर रहा है। जब आप तेज़ रोशनी में जाते हैं तब भी आपको छींक आती है, या फिर ज़्यादा ठंडे मौसम में या ठंडी जगह पर जाते हैं तब भी आपको छींकें आने लगती हैं। अर्थात जब भी आपकी म्यूकस झिल्ली उत्तेजित होगी तब आपको छींकें आने लगेंगी। इसके अलावा यदि आपको किसी भी विशेष वस्तु से एलर्जी है तो उससे भी आपको छींकें आएंगी। तो इन छींकों से बचने का सरल उपाय है प्राणायाम। प्राणायाम का अभ्यास आप प्रतिदिन करें, आपको इस समस्या से पूरी तरह से निजात मिल जाएगी। तो चलिए करते हैं सबसे पहले कपालभाति प्राणायाम का अभ्यास। कपालभाति प्राणायाम के लिए आप पद्मासन लगा लीजिए, दोनों हाथों को घुटनों पर रख लीजिए। अब कमर गर्दन को सीधी रखिए। कपालभाति प्राणायाम को हम शुद्धि क्रिया भी कहते हैं। दोनों हाथों को इस तरह से घुटने पर रख लीजिए जिससे कि आपके कंधे ना हिले। और अब श्वास को भरिए, छोड़िए और बार बार अपनी नासिका से वेग के साथ श्वास को बाहर फेंकिए, नाभि को अंदर की तरफ कीजिए। कैसे? इस प्रकार की आवृत्ति आपको बार बार दोहरानी है। जब आप इस प्रकार बार बार दोहराएंगे तो आपकी नासिका से सारे विजातीय द्रव बाहर आ जाएंगे। अधिकतम श्वास को बाहर करें, पेट को अंदर की तरफ खींच के उड़ान बंद लगा लें, गर्दन को झुका लें और रुक जाएं। अपनी क्षमता अनुसार रुकें। जब श्वास लेने की इच्छा होने लगे तो गर्दन को सीधा करें, नाभि को ढीला छोड़ें, श्वास भरकर भी फिर से उड़ान बंद और जलंधर बंद लगाएं। धीरे धीरे वापस आएं, नाभि को ढीला छोड़ें, गर्दन को सीधा करें, श्वास छोड़ें। कपालभाति प्राणायाम करने का सबसे सरल तरीका कि श्वास को बार बार बाहर फेंकें, और उसको समाप्त करने का सबसे अच्छा तरीका कि आप उड़ान बंद, जालंधर बंद, मूल बंद तीनों बंद लगाएं, श्वास को बाहर करके भी और श्वास को भरकर भी। तो चलते हैं अपने अगले प्राणायाम पर। अगला प्राणायाम है भस्त्रिका प्राणायाम। सच मानिए, यदि आपने भस्त्रिका प्राणायाम किया तो आपको नाक से संबंधित, गले से संबंधित कोई भी समस्या नहीं रहेगी और आपका श्वास बहुत ही सहज तरीके से अंदर जाएगा और बाहर आएगा। तो उस भस्त्रिका प्राणायाम कैसे करना है? आपको दोनों हाथ घुटनों पर रखिए। अब दाएं हाथ से प्राणायाम मुद्रा बनाइए। अब जब आपको यह प्राणायाम आप सर्दी में करें तो इसे राइट नोस्ट्रिल से स्टार्ट करें। अभी गर्मियों का मौसम है तो हम इसे लेफ़्ट नोस्ट्रिल से स्टार्ट करेंगे, मतलब बाईं ओर से। दाएं अंगूठे से नाक को बंद कर लीजिए। अब दाएं अंगूठे को आपको बंद ही रखना है और बाईं ओर से तेज़ी से श्वास प्रश्वास करना है। दैट मीन्स इनहेल एक्सेल, इनहेल एक्सेल। कैसे? इसके लिए हो सकता है कि हमारी नासिका से कुछ मल बाहर आने लगे, तो एक टिश्यू हम ले लेते हैं। यदि ऐसा कुछ हो तो कोई बात नहीं, इससे हम क्लीन कर सकते हैं। तो चलिए, बाएं हाथ से ज्ञान मुद्रा, दाएं हाथ से
प्राणायाम मुद्रा बनाएं और प्रारंभ करें। नेत्रों को बंद कर ले, कमर गर्दन सीधी रखें और बाईं ओर से श्वास प्रश्वास तेजी से। अब अधिकतम श्वास भर के दोनों छिद्रों को बंद करके रुक जाइए। अपने सामर्थ्य अनुसार रुकिए। अब दाईं ओर से श्वास को बाहर करिए और हाथ को नीचे ले आइए। ये हुआ हमारे भस्त्रिका प्राणायाम का पहला चरण, जिसमें आपने बाईं ओर से श्वास प्रश्वास की क्रिया की। अब हम करेंगे दाईं ओर से। इसी क्रिया को दाईं ओर से करेंगे, तो अंगूठे का स्पर्श हटा लीजिए और दाईं ओर से एक्सेल इनहेल करना है आपको फास्टली, जैसे अभी हमने बाईं ओर से किया था। दूसरा चरण कर रहे हैं। अब श्वास भरकर दोनों नासिका छिद्रों को बंद करके सामर्थ्य अनुसार रुके। बाईं ओर से श्वास को बाहर कर हाथ को नीचे ले आए, शांत बैठे। जिन्हें भी ये आवृत्तियां दोहराने से किसी प्रकार के चक्कर आ रहे हैं या घबराहट हो रही हो, तो वो इन आवृत्तियों को ना दोहराए, अन्यथा सभी कर सकते हैं। हृदय रोगियों को भी बहुत ही सावधानी से इस प्राणायाम को करना है। इसमें सांस नहीं रोकना, उन्हें सिर्फ श्वास प्रश्वास कर सकते हैं। अगर श्वास प्रश्वास करने पर भी उन्हें लगता है कि उनकी हार्ट बीट फास्ट हो रही है, तो ये भस्त्रिका प्राणायाम वे ना करें। तो चलते हैं तीसरे चरण में। तीसरा चरण है अनुलोम विलोम भस्त्रिका। क्या करना है आपको? बाईं ओर से लेना है, दाईं ओर से छोड़ना है, दाईं ओर से लेना है, बाईं ओर से छोड़ना है। किस प्रकार? देखिए इस प्रकार। हाथ को नीचे ले आएं और शांत बैठे। किसी प्रकार का कोई बंध नहीं लगाना है। अब ना श्वास लीजिए ना छोड़िए, शांत हो जाइए बस। श्वास भरिए और छोड़िए। अब चलते हैं अपने चौथे चरण की ओर, जिसमें हमें अपने दोनों हाथ पलटकर घुटनों पर रखने हैं और दोनों नासिका से एक साथ श्वास को बाहर की तरफ तेजी से फेंकना है। कैसे करना है? देखिए। अधिकतम श्वास को भरकर रुकिए। धीरे धीरे गर्दन सीधी कीजिए, श्वास को छोड़कर भी रुकिए। सामान्य अवस्था में आए। गहरा श्वास भरें और छोड़ें। किसी भी प्राणायाम को करने के बाद कुछ देर शांत बैठकर उस प्राणायाम के बाद अपनी शारीरिक मानसिक स्थिति का अवलोकन करें, तो वह प्राणायाम आपके लिए अधिक लाभदायी बन जाएगा। अंतिम प्राणायाम हम करेंगे आज के सेगमेंट के लिए, अनुलोम विलोम प्राणायाम। यदि आप कपालभाति प्राणायाम भी नहीं कर पा रहे हैं, आप भस्त्रिका भी नहीं कर पा रहे हैं, तो पहले आप कीजिए अनुलोम विलोम प्राणायाम।
अपने आप को धीरे धीरे सशक्त बनाकर आप और प्राणायाम का अभ्यास भी कर सकते हैं। तो दोनों हाथ पलटकर फिर से घुटनों पर रख लीजिए, दाएं हाथ से प्राणायाम मुद्रा बनाइए और इस सरल प्राणायाम को हम प्रारंभ करेंगे बाईं ओर से। बाईं ओर से श्वास भरें, बाईं नासिका छिद्र बंद करें, दाईं नासिका छिद्र को खोलें और श्वास को बाहर कर दें। फिर दाईं ओर से भरें, नासिका छिद्र को बंद करें, विपरीत ओर से बाहर कर दें। यह एक आवृत्ति हुई। इसी तरह की आवृत्तियों को आप दोहराएं। प्रारंभ में 10 से 12 बार करें और उसके बाद धीरे धीरे 10 से 15 मिनट के समय पर इस आवृत्ति को दोहराते रहें। हाथ को नीचे ले आए, शांत बैठे। तो ये थे कुछ सामान्य से प्राणायाम जो आपको आपकी समस्या से निजात दिला सकते हैं। तो अब बात करते हैं हम भोजन की। योग और भोग एक दूसरे के पूरक हैं। यदि आपने प्रत्येक सूक्ष्म अभ्यास, आसन और प्राणायाम किए किंतु अपने भोजन का ध्यान नहीं रखा तो आपको उतना लाभ नहीं मिल पाएगा। तो आपको भोजन में दही, केले, मूली जैसी ठंडी चीज़ें नहीं खानी हैं। खट्टे फलों का उपयोग आपको नहीं करना है। संतरा, मौसमी या फिर अनानास, इस प्रकार के खट्टे फल आपको नहीं खाने हैं। आपको फ्रिज में रखे हुए भोजन का सेवन नहीं करना है। प्रयास कीजिए कि आप हमेशा ताज़ा सुपाच्य भोजन ही खाएं। यदि आप बासी भोजन करते हैं तो वह आपकी रोग प्रतिरोधक क्षमता को घटाता जाएगा। तो प्रयास कीजिए कि आप अपने भोजन को हमेशा शुद्ध व सात्विक रखें और ताज़ा भोजन खाएं। फलों में आपको मौसमी फल लेने हैं, लेकिन याद रखें कि आपको खट्टे फलों का सेवन नहीं करना है। मीठे फल खाएं, चीकू, पपीता, तरबूज, खरबूजा आदि। लेकिन इन फलों को आप फ्रिज में रखकर उपयोग में ना लाएं। यदि आपको फ्रिज में रखने पड़ते हैं तो उसमें फ्रिज में से आप पहले 2 घंटे पहले इन फलों को निकाल दीजिए, इनका टेम्परेचर नॉर्मल हो जाने दीजिए, उसके बाद इनका सेवन कीजिए। यदि आपको किसी प्रकार का तनाव है तो उसे दूर करने का उपाय कीजिए, अन्यथा प्रत्येक दिन योगाभ्यास कीजिए, वह तनाव अपने आप दूर हो जाएगा। आप अगर रात को समय से नहीं सोते हैं, इस प्रकार की समस्याएं सता सकती हैं। तो प्रयास कीजिए कि आप अपनी दिनचर्या को इतना सुचारू रूप से प्लान करें कि आप रात को समय से सो जाएं और सुबह समय से उठें। तो आज बात करते हैं हम अपने आज के घरेलू नुस्खे की। आप सब जानते हैं गाय का घी हमारे लिए बहुत ही उपयोगी है। गाय का घी आपको लेना है और उसे 2 बूंद हल्का गर्म करके अपनी नाक के अंदर डालना है प्रत्येक दिन। रोग का नाश तो होगा ही और साथ साथ आपकी मेधा शक्ति का भी विकास होगा। गाय का घी लेकर दोनों हाथों में लगाकर आपको अपने नाक की इस प्रकार और अपने गले की मालिश करनी है इस प्रकार जब आप मसाज देंगे अपने गले को और अपने नाक को तो आपको यह समस्या नहीं सताएगी। तो चलते हैं आज की अपनी हस्त मुद्रा पर। आज की हस्त मुद्रा है आदित्य मुद्रा। आदित्य मुद्रा किस प्रकार करना है आपको? अंगूठे को आपको रिंग फिंगर की जड़ में लगाना है, इस प्रकार देखिए, इस प्रकार करना है आपको और दोनों हाथों को आसपास ही रखना है, ज़्यादा दूर नहीं है। तो हाथों को पास रखने के लिए आप ऐसे वज्रासन में आ सकते हैं या चेयर पे बैठ सकते हैं और दोनों हाथों को इस प्रकार आप रखें, इस प्रकार। अब गहरा सांस भरें और छोड़ें। अब बीच बीच में आपको क्या करना है, अपने दोनों हाथों को ना इस प्रकार रगड़ना भी है, इस प्रकार रगड़िए अपने दोनों हाथों को
खूब अच्छी सी गर्मी आ जाए। लेकिन प्रयास कीजिएगा कि जब आप रगड़ रहे हैं तो ये अंगूठा यहाँ से ना हिल, अंगूठा यहीं पर लगा रहे, तब आपको ऐसे रगड़ना है। रगड़िए और थोड़ा सा गर्मी आ जाने दीजिए। हाथ में मुझे गर्मी महसूस हो रही है, आपको भी जब गर्मी महसूस हो तब इसे छोड़ दीजिए और ऐसे रिलैक्स, गहरा सांस भरिए और छोड़िए। जब आपको छींक आनी बंद हो जाए तो इस मुद्रा को आप तुरंत हटा दीजिए। तो ये थी आज की हमारी हंस मुद्रा, जो कि अधिक छींक आपको आ रही है या फिर अधिक उबासी आपको आती है तो उसके लिए बहुत ही कारगर है। हंस मुद्रा के बाद छींक के बारे में और थोड़ी सी चर्चा करना चाहेंगे। हम सब जानते हैं छींक हमें कब आती है, जब हमारी नाक में कुछ चला जाता है तब हमें छींक आती है। अर्थात रोगाणु को बाहर की ओर फेंकने के लिए हमारे जब फेफड़े, हमारे डायफ्राम, हमारा वाक तंतु जब एक साथ काम करते हैं, एकजुट होकर श्वास को बाहर फेंक देते हैं, और जब वह श्वास को बाहर फेंकते हैं तो 150 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से हमारी नासिका और मुंह से श्वास बाहर आ रहा होता है। इसीलिए हम कहते हैं कि जब कोई छींक रहा हो तो उसके आसपास ना हो, या फिर अगर आप छींक रहे हैं तो नाक को ढककर आप अपने श्वास को बाहर फेंकें। जैसे कि आप सभी जानते हैं कि छींक हमारे शरीर से रोगाणुओं को बाहर फेंकता है, अर्थात ये हमारे शरीर को शुद्ध बनाता है। तो आप इसे नाहक ना रोकें। अर्थात छींक को यदि आप अपने अंदर दबा लेते हैं तो जो विजातीय द्रव आपके नासिका से बाहर फेंके जाने वाला था वह आपके अंदर ही रह जाता है, और वह किस प्रकार का उत्पात आपके शरीर में मचाएगा ये कोई नहीं जानता। जब आप रात को सो रहे होते हैं तब आपको कभी छींक नहीं आती, क्योंकि छींक से संबंधित जो नसें हैं उस समय विश्राम कर रही होती हैं। तो यदि आपको छींक अधिक आ रही है तो कोशिश कीजिए कि अपने शरीर को विश्राम दें, रिलैक्स करें और सो जाए। इससे भी आपको नींद आनी कम हो जाएगी। तो चलते हैं अपने आज के सुविचार पर। जैसा जीवन आप स्वयं जीते हैं वैसा ही दूसरों को जीवन जीने की प्रेरणा भी देते हैं। तो आज के सुविचार के साथ इस श्रृंखला में बस इतना ही। नमस्कार। BMC हिंदी बदले जीवन।